मैं आपकी फ्रेंड शानवी। आज मेरी मम्मा ने पता है क्या बनाया, रोटी और सब्जी। पर मेरा कुछ यम्मी खाने का मन है। मैं क्या बनाऊं सोचते हैं हम लोग। चलो आज हम लोग कुछ यम्मी सा बनाते हैं और टेस्टी। चलो हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम लोग को थोड़े से चाहिए नट्स, थोड़ी सी नमकीन, थोड़े से बिस्किट, ऑनियन एंड टमाटो और थोड़ा सा केचप। चलो हम लोग बनाते हैं। अरे स्टार्ट करने से पहले ऑनियन और टमाटो मैं मम्मा से कट करवाती हूँ। आप ना मत कट करना, मम्मा से करवाना चाहिए, वरना हम लोग को चोट लग सकती है। ठीक है, चलो हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग को 2 मेरे लिए, 2 मम्मा के लिए एंड 2 पापा के लिए और 2 भाई के लिए। अब हम लोग को थोड़ा सा चाहिए ऑनियन। हम लोग को एक थोड़ा थोड़ा लगाना है ऑनियन, थोड़ा सा इसमें और थोड़ा सा इसमें। अच्छा, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब। आपको वीडियो ऐसी ही चाहिए हो ना तो प्लीज कमेंट, मैं और आपके लिए वीडियोस लाऊंगी। और आपने अच्छा आप ये भी कमेंट कीजिएगा कि आपने इससे पहले अपने पापा को, मम्मा को खिलाया ये। यस, तो प्लीज कमेंट। अब हम लोग लगाएंगे थोड़ा सा टमाटो। और आपका खाने का मन नहीं हो ना घर पे तो आप ये इजीली बना सकते हो घर पे और बहुत टेस्टी एंड यम्मी। हम लोग का टमाटो, ये लगा हमारा टमाटो। और आपको बनाने की स्क्रिप्ट चाहिए तो प्लीज कमेंट। अब हम लोग का ये लास्ट पीस। चलो अब हम लोग थोड़ा सा टमाटो भी ले लेंगे, केचप एंड ओपन। हम लोग थोड़ा सा डालेंगे, बहुत थोड़ा सा। हम लोग को डल गया केचप। हम लोग के हाथ गंदे हो जाए तो हम लोग को किससे पोंछना चाहिए? टिश्यू से। और हम लोग उसको साइड में रख के अब टमाटो लगा देंगे। हम लोग टमाटो थोड़ा थोड़ा लगाना है बिस्किट पे, ऑनियन और टमाटो पे नहीं लगाना है, बिस्किट पे लगाना है। ओके, हमारा टमाटो भी लग गया। अब हम लोग को डालनी है क्या? नमकीन। हम लोग लेंगे नमकीन। अब हम लोग लगाएंगे नमकीन। ये हम लोग की लगी फर्स्ट में, सेकंड में। हम लोग की मम्मी की नमकीन रेडी हो गई। अब हम लोग करेंगे फादर की। ये मेरे पापा
मेरे भाई की। और नेक्स्ट मेरी। देन आफ्टर 1 नॉट्स। हम लोग को अब नॉट्स लगाने हैं, ओनली 1, ठीक है। ये 1 नॉट्स, 1 मदर इज रेडी, फादर इज रेडी and brother is ready and ma is ready। हम लोग के स्नैक्स रेडी हो गए हैं और ये बहुत यम्मी लग रहा है। चलो हम लोग इसको टेस्ट करके बताते हैं कैसा लग रहा है। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब। बाय बाय माय फ्रेंड्स।